जय जगन्नाथ मु संग्राम पात्र आपण मानक स्वागत करछि ओडिशा बुलाबुली एक नुआ वीडियो को बना होछि देवझरन। तो देवझरन आसिले आपन एंट्री करू करू एटी आपन को मिलिबो पिंडी जोटी के आपन रोसेवास कर परिबे। ऊपर गले किछि व्यू मिलिबो ता सहित झरनाटा एठी देखा जाउछि। मु आपन को देखौछि ऊपर को भी जिबी एठी तळ भी आपन को किछि व्यू देखेबी। तो गोहिराठू आपन को आसिया पड़िबो देवझरन रास्ता अल्प बाट जो छकरू भितर को आसवा को जो रास्ताटा अच्छी रास्ताटा अतिशय खराब अच्छी। तो टे देखी चाहिए आसवे और रास्ता एत खराब थिले लोकों को आसवा को इच्छा हेनी। ये देखुं दृश्य ये आपण मैंने रोसेवास करें तार तो पूरा व्यवस्था अच्छी। पानी यू नाक पड़ो आउ ये तो है तार रास्ताटा जो झरणा पाखापाखि अंचल को जीवाई। देखुं दूर व्यूटा केड़े सुंदर देखा तापर आम सेपटे ऊपर को भी जीवा आम तलपटे अच्छे। को जीवा कहले एमती किसी पत्थर देके आपन को जीवा को पड़िबो। अरे वाह हाँ देखा विषय बुली जाओ ये मुँटा देखे दियो तुम फोटो भी जाओ। हाँ बा माने एते जोर पानी अच्छा ये जगह को जाई हुए हाइटा कम अच्छे किंतु स्पीडटा बहुत अधिका अच्छी। ऊपर जने भाई सेल्फी नौचले देखो झरनाटा केते सुंदर देखा आपण भी जो पश्चिम ओडिशा बा देवगढ़ आसुँच ये जगह को आसवा को जमारू भूलें। जगार ना है आउ थे कही देवझरन। पूरु तलू पानी आसबार दृश्य देखिले एबे आमे जिबा जो जगार पानी आसुची ए सीढ़ी रास्ता देखिए ऊपर को जीवा हम। पूरा शिउली जेहेतु वर्षा लगातार हो पूरा सीढ़ी गुड़ाक शिउली ता सहित छोट छोट गछ गुड़ाक भी उठी जाइए। पानी जो झरना पानी आसे से जगार एकाठी होटा देखा यू आगे ऊपर गले देखा जो पानी बाहर तो आम पहुँची गले गुड़ाए सीढ़ी चढ़ी की पुणी ओल्लैकी आसले आप पाइपर जो जगार पानीटा बाहर की तौक को जाऊँगी और ये पानी को व्यवहार करके गोटे डैम है जहाँ ना हो गोहिरा डैम। भाई भारी डेंजरियस जगह ऊपर से भाई जन को जाकि से मुंडू सेल्फी नौ किंतु जमा भी जो ये समय करवा कथा पत्थर गुड़ाक देखुं जमती
किए गोटे रांपी ब्लेड रे ये पानी धारा से भाया से जाइए। पानी एबे क्लिपटा एमती देखा जमती कि तुम गोड़ू पानीटा बाहर। जेहेतु यहाँ देवगढ़ 22 किलोमीटर पड़ुचे आमको रिटर्न करने को हम संध्या है टिके वर्षा भी पड़ला सका ओदा ही बुलूची। तो एबे मु ए जगार विदाय नौ आपण मानू से सामान रिक्वेस्ट वीडियोटा को लाइक करूँ शेयर करूँ एवं जो मैंने चैनल सब्सक्राइब करना से चैनल सब्सक्राइब करूँ। आपण एमती नुआ नुआ जगार वीडियो पाई परिबे।